हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेसबुक वीडियो में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो देखिए, इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स या मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है थोड़ा नीचे और फेसबुक ऐप को खोज लेना है। तो देखिए, यहाँ पर है फेसबुक, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। फिर यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, यहाँ नीचे क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। तो ऐसा करने से फेसबुक अकाउंट लॉगआउट नहीं होगा। तो अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन कर लेना और यहाँ पर सर्च करना है फेसबुक। तो यहाँ पर देखिए फेसबुक ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर चेक कर लेना, अगर फेसबुक ऐप का अपडेट आया रहेगा तो आप इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। तो देखिए, हमारे फ़ोन में अपडेट है। इतना चेक करने के बाद बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। तो जैसे ही इतना कर लेंगे फिर फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना। तो देखिए, इस तरह से ओपन होगा। अब चलिए रील वीडियो पर हम क्लिक करते हैं, या फिर अगर आप लॉन्ग वीडियो भी देखेंगे तो उसमें साउंड आएगा। तो देखिए, इस तरह जो भी प्रॉब्लम था वो 100% ठीक हो जाएगा। इस तरह आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।